हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो आप देख सकते हैं कि ये गाड़ी में पूरा गियर का केबल वेबल सब डाल दिया मैंने उसमें, और रिवर्स का भी केबल ख़राब हो गया था। कस्टमर बोले कि रिवर्स केबल भी चेक कर लेना, तो मैंने चेक कर लिया, तो वो भी ख़राब हो गया था, रिवर्स बराबर नहीं लग रहा था। तो अभी सब कंप्लीट लग रहा है। तो आप देख सकते हैं कि पूरा केबल टूट गया है गियर का, ये देखो पूरा। तो मैंने पूरा कंप्लीट नया ही डाल दिया है। कस्टमर ने बोला पूरा काम अच्छा कर देना है, तो मैंने पूरा काम अच्छा कर दिया है। फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता है।